हो गया है टाइमिंग शुरू। मेरा हाथ हिल रहा है यार। क्या हुआ? यार वो एक और वेस्ट रॉक बोल रहे थे ना? नहीं, ये तो ईस्ट रॉक है। रोज गार्डन भी था इस तरफ। चलो ना। चलने में क्या जा रहा है? बंद हो जाएगा फिर अभी रात हो जाएगी। कभी कभी आ जाएंगे। नहीं, वेस्ट रॉक भी है ना? वेस्ट तो पता नहीं ना। बता क्या रहा है यार? यार ऐसे मत बोलो। एक्चुअली जीत तुमने बोला था वेस्ट रॉक के लिए, हम आ गए थे ईस्ट रॉक पे। ऐसे है। आई थॉट तुमने वेस्ट रॉक के लिए बोला था। बंदे आ रहे हैं, हम जा रहे हैं। We could have stayed longer. ये फिल्म बहुत
फिल्म कहते हैं भाई अपने टाइम में 10 साल पहले आ गई थी फिल्म। अनिल कपूर, श्रीदेवी। Oh, mama. अपना किधर जाना है? जिंदगी में फिरोज खान है इसमें और ट्विंकल खन्ना की माँ है। नहीं मिलता। आओ। आगे से लेफ्ट है ना ये। What's wrong with me? I feel like this. I'll stop it over here.